أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد فقد قال الأمير المؤمنين عليه السلام اللهم بلغ لا تخلو الأرض من حجة لله قائمة پر محمد و آل محمد صلوات جامع جعفریہ جنڈ کی اس روحانی اور مقدس ماحول میں اللہ کے اس گھر کے اندر علماء کرام مومنین کرام کی موجودگی میں سب سے پہلے میں آپ تمام مہمانوں کا علماء کرام کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے زحمت کی اور یہاں تشریف لائے پروردگار اس کام کو عبادت شمار فرمائے اور عبادتوں کو قبول فرمائے علماء کرام ہر ایک اپنی جگہ پہ اہمیت بالخصوص قائد ملت جعفریہ کے کچھ مسائل کی وجہ سے تشریف نہیں لا سکتے تو ان کی نمائندگی میں جناب حجت الاسلام ڈاکٹر شبیر میسمی صاحب جو شیعہ علماء کونسل کے سیکرٹری جنرل ہیں وہ قائد صاحب کی طرف سے یہاں تشریف فرما ہیں ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں ہمارے انتہائی محترم قابل صد احترام ہدایت ٹی وی کے روح روان جناب برادر حجت الاسلام والمسلمین آغائے غلام حسین عدیل صاحب فقط اس پروگرام کی وجہ سے برطانیہ کے پروگرام میں تاخیر کی اور یہاں تشریف لائے ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں باقی علماء کرام ہمارے لیے ایک ایک مہم ہے پروردگار علماء کی محنتوں سے فائدہ اٹھانے کی توفیق نصیب فرمائے 24 گھنٹے جیسے سعید صاحب نے فرمایا ہے جامع جعفریہ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اور جامع جعفریہ کے پرنسپل جناب قبلا مولانا رضی عباس حمدانی صاحب خصوصیت کے ساتھ گزارش ہے آپ مومنین و مومنات سے دعا فرمائیے یہ قافلہ یہ مدرسہ یہ سلسلہ ان کی روحانی برکتوں سے رواں دواں ہے اور میں یہاں بڑے فخر سے علماء کرام کی موجودگی میں عرض کروں کہ آپ نے گزشتہ سال اور اس سال کے درمیان مدرسے میں ایک مہم تبدیلی دیکھی ہوگی اور اگر نہیں دیکھی تو جاتے ہوئے دیکھیے گا مدرسہ میں داخل ہوتے ہی آپ کو مدرسہ کے دائیں جانب 10 دکانیں اور 8 کمرے نئے نظر آئیں گے جو ہم نے اس سال یعنی گزشتہ مارچ اور اس مارچ کے درمیان یہ تعمیر ہوئے ہیں یہ ایک مارکیٹ الحمدللہ مکمل مارکیٹ بنی ہے جس کو المہدی مارکیٹ کا نام دیا گیا ہے چونکہ شعبان کا مہینہ ہے اور امام عصر کا مہینہ ہے اس حوالے سے یہ مارکیٹ المہدی مارکیٹ کے عنوان سے آپ دیکھیں گے اندر جو 8 کمرے ہیں ہاسٹل آپ نے دیکھا ہے اس میں مہمان خانہ اور سٹنگ روم وغیرہ جو ہیں وہ اس میں ارادہ یہ ہے کہ یہ سارا سسٹم ہمارا دفاتر وغیرہ کا باہر آئے گا تو وہ مکمل بلاک ہمارا یہ طلبہ کے لیے اور ہمارا ٹارگٹ جو ہے وہ 80 طلبہ ہیں تو چونکہ طلبہ کو رہائشی مشکلات ہو رہی تھی تو یہ کمرے 8 نئے کمرے بنے ہیں میں جو چیز عرض کرنا چاہتا ہوں علماء کی خدمت میں بھی اور آپ مومنین کی خدمت میں بھی اللہ سبحانہ وتعالی جناب قبلہ حمدانی صاحب کو صحت و سلامتی عطا فرمائے یہ ایک نمونہ کام ہے جو ان کے توسط سے اس سال ہوا ہے ویسے تو ان کی خدمات 80 سال آغا کی عمر ہو چکی ہے اور اس میں تقریباً 65 سالہ تجربہ ہے مدارس دینیہ میں پڑھانے کا ہاں باب العلوم وہ کہیں اس سلسلے کو شروع کیا اور الحمدللہ 1994 سے جامع جعفریہ کی خدمات انجام دے رہے ہیں اس سال اور یہ ہمارے جیسے طلبہ کے لیے ایک نمونہ ہے یہ دکانیں بھی دیکھیے گا یہ دکانوں کا مکمل خرچ 10 دکانیں المہدی مارکیٹ
और 8 कमरे हैं। किबला साहब ने अपनी ज़ाती रकम से 72 लाख रुपए के खर्च से ये तामीर करवाई हैं। हम जैसे अफराद अगर कोई कहे कि मैंने इतना खुम्स दिया है और मैंने इतनी ज़कात दी है, वो अपनी जगह पे हम रखती है अहमियत रखती है, लेकिन ये वो वाजिबात नहीं है। बल्कि आज साहब से मेरी बात हो रही थी तो फरमा रहे थे मेरे वालिद ग्रामी की एक ज़मीन थी और वो ज़मीन हमने फ़रोख्त की और उस ज़मीन को हमने जो पैसा आया उसमें से एक हिस्सा अपने वालिद ग्रामी के इसाले सवाब के लिए खर्च कर दिया है। ये एक जज्बा हमारे अंदर होना चाहिए। मैं अपने आप को कह रहा हूँ 72 लाख इस दौर में बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो की जा सकती हैं। हम आजकल बड़े बड़े अपने चंद पैसे आ जाएं तो सबसे पहले ये है कि ये ऊंचे ऊंचे महल्लात हम तामीर करते हैं और हो रहे हैं, अल्लाह साहब को नसीब फरमाए। लेकिन अपना वही पुराना घर रख के इमाम असर के नाम पे ये खर्च करके बतलाया कि मोहब्बत का इजहार इस अंदाज में होता है। एक सलावात से तो सलामती के लिए पढ़ लीजिए मकान। नहजुल बलागा कॉन्फ्रेंस और जामे जाफरिया का सालाना जलसा, इस हवाले से मैं ये गुजारिश करूँगा। नहजुल बलागा अमीरुल मोमिनीन की तरह इमाम का कलाम भी मज़लूम है। कोशिश कीजिए इसको समझिए, इसको ज़िंदगियों में अपनाइए और इसको दूसरों तक पहुँचाइए। अब नहीं है वक्त कि मैं इस तफसील में जाऊं कि इसका असर क्या होगा, लेकिन यकीन कीजिए 8वें इमाम का फरमान है, लोग अगर हमारे कलाम की अच्छाइयों से वाकिफ हो जाएं तो हमारे ताबेदार हो जाएं। आले मोहम्मद का ताबेदार बनना है तो पहले उनके फरामीन को देखना होगा और फिर हम ताबेदार होंगे तो दूसरों को भी ये पैगाम देंगे। जैसे कि मैंने अर्ज़ किया है शाबान का महीना है, नहजुल बलागा के उन्वान से ये इज्तिमा है, तो नहजुल बलागा ही से 12वें इमाम के लिए मैं एक फरमान आपके सामने नकल किया है। नहजुल बलागा के 3 हिस्से हैं, 238 खुतबात, 79 खतूत, 480 कलिमात किसा। कलिमा नंबर 147 जनाब अमीरुल्लाह इस्लाम ने जनाब कुमैल को इल्म की 7 अजमतें बतलाते हुए इरशाद फरमाया है, जहाँ एक जुमला इमाम का यह है अल उलमा ओ बाकून मा बाकियत दहर, कि उलमा बाकी हैं जब तक ज़माना बाकी है। मैं इसको इस आयत के हवाले से अर्ज़ किया करता हूँ, रब करीम का फरमान है मा इंदकुम यनफद व मा इंदल्लाह बाक, जो आपके पास होगा वो ख़त्म हो जाएगा, जो रब के पास चला जाएगा वो हमेशा बाकी रहेगा। अगर किसी अपनी ज़िंदगी की बका चाहिए, माल की बका चाहिए, नाम की बका चाहिए, जिस चीज़ की बका चाहिए उसको अल्लाह के हवाले कर दीजिए, क्योंकि अल्लाह ख़ुद बाकी है, उसका वादा है वमा इंदल्लाह बाक, जो आप अल्लाह के सपुर्द करेंगे वो यकीनन बाकी रहेगा। ये इसी कलमा नंबर 147 का जुमला है। मुझे जो अर्ज़ करने हैं चंद जुमलात वो ये कि इमाम असर, चूँकि 15 शाबान से 2 दिन रहते हैं, हम याद करते हैं अपने वक्त के इमाम को, और ये फ़कत हम याद नहीं करते, रसूलुल्लाह से ले के इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम तक हर ज़ाते ग्रामी इनको याद करती रही। और मैं पिछले दिनों में कुछ दोस्तों से ये ऐसे मुबाहसा कर रहा था, क्या हम कह सकते हैं कि रसूलुल्लाह इमाम असर के मुंतज़िर रहे, जनाब सैयदा मुंतज़िर रहीं, जनाब अली मुंतज़िर रहे, सारे इमाम मुंतज़िर रहे। तो मुझे उस दोस्त ने बड़ा खूब फरमाया दीन की बका का ज़ामिन और दीन के ज़हूर कुल का यानी कुल अदियान पर छा जाने का ज़रिया है इमाम असर। जब कुल दीन के कुल कायनात पे छा जाने का ज़रिया इमाम असर हैं, तो ये फ़कत मोहम्मद मुस्तफ़ा ही मुंतज़िर नहीं बल्कि तमाम अम्बिया मुंतज़िर हैं।
उस इमाम की अज़मत जनाब अमीरुल मोमिनीन के इस कलाम में इमाम फरमाते हैं, अल्लाहुम्मा बला, हाँ ए अल्लाह, तेरी ज़मीन कभी तेरी हुज्जत से खाली नहीं रहती। इम्मा गाइबन, वो हुज्जत खुदा या गायब होगी या जाहिर होगी। और फिर इमाम अमीरुल मोमिनीन ठंडी आह भर के कहते हैं, आह आह, वो कहाँ हैं, उनके लिए हमारी आँखें तरस रही हैं। जिस ज़ात गरामी के लिए इमाम अमीरुल मोमिनीन की आँखें तरस रही हैं, उसको हम इमाम साहिबुल असर व जमा कहते हैं। सलावत पढ़ लीजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। अब नहजुल बलागा से अगर इमाम असर की अजमत बयान करनी हो तो खुतबा नंबर दो को देखिएगा। खुतबा नंबर दो के आखिरी हिस्से के तीन जुमले आपकी खिदमत में अर्ज़ करना चाहता हूँ। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, हमारे अहले बैत को पहचानिए, पहले से आखिर तक को पहचानिए, आखिरी का दौर इमामत ज़्यादा है, लिहाजा उसकी अजमत ज़्यादा बयान होनी चाहिए। इमाम फरमाते हैं, आल नबी होम असासुद्दीन व इमादुल यकीन, अहले बैत दीन की बुनियाद व असास हैं और यकीन का सुतून है। दीन क्या है, दीन की बुनियाद अगर नज़र ना आए और दीन मजबूत बुनियादों पर, आप दीवारों को देख लिए, मकानों को देख लीजिए, जितना कोई बुलंदी पे मकान को ले जाना चाहता है इतनी उसकी बुनियादें मजबूत होंगी। अगर बड़ा आलीशान मकान हो तो यकीन होता है कि इसकी बुनियादें बड़ी मजबूत हैं। इमाम फरमाते हैं, होम असासुद्दीन आले मोहम्मद, दीन की बुनियाद हैं। जब दीन की बुनियाद हैं तो इस वक्त अगर दीन खड़ा है तो उस दीन की बुनियादें नज़र ना आए तो भी वो हैं और बड़ी मजबूत हैं। सारा ज़माना दीन की मुखालफत में मशगूल है लेकिन दीन फिर भी कांप रहा नहीं रहा बल्कि बाकी है, तो इस दीन की बका का जामिन इमाम असर हैं। वह इमादुल यकीन, और ये घराना यकीन की बुलंदियों को बाकी रखने के लिए सुतून है। हम कुहूफ कुतुबे, अल्लाह की किताबें, खा वो पहले वाली किताबें हों या अल्लाह की किताब कुरान हों, इनकी पनाहगाह का नाम आले मोहम्मद है। फ़ज़ाइल का एक समुंदर है इस खुतबा नंबर दो में। बस ये तीन जुमले रखिए दिन में, असास दीन हैं तो ये अहले बैत हैं, इमाद व सुतून यकीन हैं तो ये अहले बैत हैं, और अगर दीन की पनाहगाह हैं तो ये आले मोहम्मद हैं। हमें नज़र ना आए तो भी इस वक्त जो इन सारे फ़ज़ाइल का मालिक है वो हसन अस्करी का फर्ज़ साहेब ज़मान है। सलावात पढ़ लीजिए मोहम्मद। अब मैं दो तीन जुमलात इमाम की अजमत के हवाले से अर्ज करूंगा। अपने अकीदों को मजबूत कीजिए अजीजन। तीन आयतें मद नजर रखिए और एक तारे विलम की गुफ्तगू से विलायत का जहाँ तज़किरा है वहाँ तीन विलायतों का तज़किरा है, इताअत का जहाँ तज़किरा है वहाँ तीन इताअतों का तज़किरा है, अकीदे का जहाँ तज़किरा है वहाँ तीन हस्तियों का तज़किरा है। मैं तफसील में नहीं जा सकता, विलायतों को देखना है तो अल्लाह और अल्लाह के रसूल के साथ जिनकी विलायत का तज़किरा है वो आले मोहम्मद हैं, उनकी पहली कड़ी ज़ात अली इब्न अबी तालिब और आखिरी कड़ी जनाब साहिबुज़्ज़मान हैं।
इरशाद परवरदिगार होता है इन्नमा वलीयुकुम अल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनु अल्लज़ीन युकीमूनस्सलात व युतूनज़्ज़कात व हुम राकिऊन। मैं कभी कभी अर्ज करता रहता हूँ अल्लाह को भी मालूम था दुनिया वाले मेरी विलायत को भी मान लेंगे, कुछ मेरे रसूल को भी मानेंगे, लेकिन इनकार होगा तो विलायत अली व आल अली का। लिहाजा ये फकत हम नहीं हैं कि तफसील से इस विलायत का और बड़ी हिफाजत के साथ इस विलायत का जिक्र करते हैं, बल्कि ये सुन्नत इलाही है। एक लफ्ज में अपनी विलायत का तज़किरा किया है, एक लफ्ज में अपने नबी की विलायत का तज़किरा किया है। इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह, आपका वली अल्लाह है, आपका वली अल्लाह का रसूल है। जब तीसरी विलायत का तज़किरा आया तो एक लफ्ज नहीं बल्कि तीन जुमले फरमाए, आपका वली अल्लाह है, आपका वली रसूल है, आपका वली वो है। अब जो हालत नमाज कायम करते हैं, ईमान इख्तियार करते हैं, हालत रुकू में ज़कात अदा करते हैं, ये विलायत को फैला फैला के अल्लाह ने बयान किया, गोया ये बतलाया कि जब आपको भी मौका मिले इन्नमा वलीयुकुम अल्लाह, मैंने अपनी विलायत को एक लफ्ज में, व रसूल हूँ अपने रसूल की विलायत को एक लफ्ज में, लेकिन तीसरी विलायत को मैंने फैला के इसलिए बयान किया कि रसूल की रिसालत का पता बतलाने वाला और अल्लाह की विलायत की अजमत बतलाना वाला अगर कोई घर है तो उसका पहला फर्द अली है, आखिरी साहिब जमान है। आज कल ये चीज़ आम अर्ज कर रहा हूँ कि अगर विलायत अहले बैत को देखना है तो विलायत अहले बैत के इस मकाम को पहचानने के लिए मकसद विलायत अहले बैत को पहचानिए। और मैं इसको अमूमन यही कहा करता हूँ, कभी अली औलाद अली से ताल्लुक़ जोड़ के अपनी ज़िंदगियों की छोटी छोटी चीज़ों पे इक्तफा मत कीजिए कि हमें ये मिले और वो मिले। अगर विलायत आले मोहम्मद को पहचान लिया है तो इस पूरे घराने से एक चीज़ मांग लीजिए, और वो क्या है जो कायनात की सबसे बड़ी चीज है, और वो क्या है, वो है अल्लाह। हाँ, अगर अली औलाद अली से, मेरे जहन में वो खुतबा नंबर 150 आ रहा है जहाँ नाजुल बलागा में जनाब अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं, अली फरमाते इन्नमल आइम्मतु कुवामुल्लाह अला खल्के व उरफाउहू लिइबादे। इमाम वो है जो अल्लाह की मखलूक पर अल्लाह की तरफ से हुक्मरान हैं। और फिर अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं व उरफाउहू लिइबादे, बंदे अल्लाह के हैं लेकिन अल्लाह के बंदों को अल्लाह की पहचान कराने वाली हस्तियों का नाम आइम्मा ताहिरीन है। लिहाजा मैं इसको इस निगाह से अर्ज किया करता हूँ कि अगर आपको अल्लाह चाहिए, अल्लाह की तौहीद चाहिए तो कहाँ से मिलेगी। हमारे मरहूम शायर ने बड़ा खूब कहा, तौहीद की चाहत है तो फिर कर्बला चल, वरना ये कली खुल के खिली है न खिलेगी। तौहीद न मस्जिद में न मस्जिद की सफ़ों में, तौहीद तुझे शब्बीर के सजदों में मिलेगी। तौहीद चाहिए तो इस घर में, तो पहला है तीन विलायतें, फिर जब इताअत की बात आई, ये आयत जहन में रहे इन्नमा वलीयुकुम अल्लाहु व रसूलुहु वल्लज़ीन आमनु अल्लज़ीन युकीमूनस्सलात व युतूनज़्ज़कात व हुम राकिऊन। जब इताअत का तज़किरा हुआ तो फरमाया अतीउल्लाह व रसूलहु व उलिल अम्र मिनकुम। मैं विलायत में भी तीन मरतबे बतला रहा हूँ, इताअत में भी आपको यही कह रहा हूँ, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो, उलिल अम्र की इताअत करो। उलिल अम्र में पहली ज़ाते ग्रामी का नाम अली है, आखिरी का नाम साहिबुल आसर वज़्ज़मान है। ये तीन विलायतें, ये तीन इताअतें,
अब नहीं है वक्त के मैं उस तफसील में जाऊँ। इंशाल्लाह मेरे बाद हमारे मेहमान मोहतरम जनाब डॉक्टर मेसमी साहब क़िबला खिताब फरमाएंगे, और बाद में भी इंशाल्लाह दूसरे सेशन में भी बुज़ुर्ग उलमाए किराम तशरीफ़ ला रहे हैं। बस तीसरी चीज़ जो अकीदे के एतबार से ज़रूरी है अजीज़न, वो क्या है? आप देखिए कुरान मजीद में अल्लाह का एक अजब इरशाद है, फरमाया कुल इमलू फसयरल्लाहु अमलकुम व रसूलुहु वल मुमिनून, आपका जो जी चाहे अमल करो, मगर याद रखो आपके हर अमल को अल्लाह भी देख रहा है, अल्लाह का रसूल भी देख रहा है, साहिबान ईमान भी देख रहे हैं। हमारे सब मुफस्सिरीन कहते हैं यहाँ ईमान वालों का, यहाँ मोमिन का मिसदाक अव्वल अली से लेकर साहिबुल जमान तक 12 इमाम हैं। कुल अमलू इरशाद परवरदगार होता है, जो जी चाहे करो, लेकिन अपना अमल अंजाम देते हुए याद रखो अल्लाह भी देख रहा है, अल्लाह का रसूल भी देख रहा है, वो साहिब ईमान जिनको हम इमाम कहते हैं वो भी देख रहे हैं। आइए अकीदे को मजबूत करने के लिए जामे जाफरिया के सालाना प्रोग्राम में एक चीज़ तो हम सीख के जाएँ, मेरे इमाम वक्त को अगर मैं नहीं देख सकता तो इस आयत के मुताबिक मेरे अमल को वो तो देख रहा है। और आप ज़ियारत जामे कबीरा को पढ़िए, ये जिस मासूम की ज़ियारत पे जाइए वहाँ आप सलाम करते हैं, अब सलाम करते हैं तो उस सलाम में आपका सलाम के अल्फाज जो मासूमीन से मनकूल हैं, और सलाम हो आप पर जो मेरे मकाम को देखते हो, मेरे कलाम को सुनते हो। अजीज़ो हमारे इमाम खा वो नजफ में हो या बकी की कब्रिस्तान में, वो भी देखते हैं इस फरमान के मुताबिक, लेकिन बिलखसूस साहिबुल असर इमाम जमान के लिए ये मिसदाक बड़ा वाज़े हुआ, वो देखते भी हैं हमारे आमाल को, वो सुनते हैं हमारे कलाम को। आइए बात को समेट रहा हूँ, आइए हम इमाम जमाना के कलेमात तो हमें न मालूम अगर हो सकें तो एक लहजे के लिए तसव्वुर की निगाह में कभी कभी बैठा कीजिए। अव्वलुना मुहम्मद, औसतुना मुहम्मद, आखिरुना मुहम्मद, कुल्लुना मुहम्मद, हमारे सब के सब जब मुहम्मद हैं तो आखिरी मुहम्मद से अगर कुछ न सुन सकें तो पहले मुहम्मद यानी अली इब्ने अबी तालिब के कलाम को सामने रखिए, और ये समझिए कि ये कलाम अली अव्वल का नहीं है, ये मुहम्मद आखिर का कलाम है, ये साहिब जमा का कलाम है। इस कलाम को इस निगाह से पढ़ना शुरू कीजिए, और मैं यहाँ जंड और गिरदुनवा और दूर दराज से आए हुए उलमा, और फिर तसव्वुर ये न कीजिए कि अली अपने अबू जर से बात कर रहे थे, अली कुमैल से बात कर रहे थे, अली हारे से हमदानी से बात कर रहे थे, अली सलमान फारसी को समझा रहे थे, नहीं, ये तसव्वुर कीजिए बोल अली नहीं रहे, बोल साहिब जमा रहे हैं, सुन अबू जर कुमैल नहीं रहे, बल्कि मैं अपने इमाम की बात सुन रहा हूँ। अब नहजुल बलागा की अहमियत मालूम होगी, गोया नहजुल बलागा अली ही का कलाम नहीं है, ये हसन मुज्तबा का भी कलाम है, ये शहीद करबला का भी कलाम है, ये साहिबुल असर व जमा का भी कलाम है। अब हम इस अनवान से पढ़ेंगे तो नहजुल बलागा के पढ़ने का लुत्फ ही और होगा। अब दो जुमले नहजुल बलागा से आपके हवाले बिलखसूस जवानों के कर रहा हूँ, पढ़िएगा नहजुल बलागा को, स्टाल में भी आपको मिलेगा, पीडीएफ फाइलों में भी आपको मिलेगा। अल्हम्दुलिल्लाह हमने 3 सालों में इस नहजुल बलागा के 8 एडिशन शाये कराए हैं, और हम अल्हम्दुलिल्लाह बुज़ुर्गों की दुआओं, जैसे कि आपको सुनाया जाएगा कायदे मिल्लत का इस कॉन्फ्रेंस के लिए तहरीरी पैगाम भी जो उन्होंने तहरीर फरमाया शेख साहब क़िबला और इन जैसे दूसरे बुज़ुर्गान, हमने कोशिश की है इन 3 सालों में 8 एडिशन यानी कम अज़ कम 16,000 किताबें नहजुल बलागा की हमने बस एक ही अपने अफकार इस्लामी का पैगाम पहुँचाया बनाया है। आइए कलाम अली को घर घर पहुँचाइए।
हाँ, आइए कलाम अली को घर घर पहुँचाइए। और अल्हम्दुलिल्लाह हमें फ़ख्र है सदर जमहूरी पाकिस्तान जनाब आरिफ अलवी साहब से लेके हर एमपी और हर एमएनए तक हमने कोशिश की है कलाम अली को पहुँचाएँ, इसलिए कि बानी पाकिस्तान मुफक्किर पाकिस्तान मार्च का महीना है। अल्लामा इकबाल की भी याद हो जाए। अल्लामा इकबाल अपनी किताब में फरमाते हैं कुव्वत दीन मुबीन फरमोद अश, अगर हर दौर में दीन की कुव्वत का कोई जामिन बनाना है तो फरमोद अली इब्न अबी तालिब दीन की कुव्वत का जामिन है। कुव्वत दीन मुबीन फरमोद अश, मेरी गुजारिश ये है बस बैठिए इस निगाह से मेरे अली जमान इमाम आसर गुफ्तगू फरमा रहे हैं। और जो तरबियती पहलू दो हवाले जो देने हैं, खुतबा नंबर 128 अली उस वक्त जनाब अबू ज़र से खिताब कर रहे हैं जब अबू ज़र को मदीना से बाहर निकाला जा रहा था। अली अपने बेटों को भी लेके भतीजों को भी लेके मैं कहता हूँ ए अबू ज़र आप कितने खुशकिस्मत थे सारे दुख झले, लेकिन अली फरमाते हैं हसन जाओ चचा कह के अबू ज़र को सलाम करो, हुसैन जाओ चचा कह के खुदा हाफिज कहो। मैं कहता हूँ ए अबू ज़र आपकी सारी तकलीफें एक तरफ, लेकिन आप वो हैं जिनको जन्नत के सरदार चचा कह रहे हैं। सारी थकावटें उतर गई होंगी अबू ज़र की, लेकिन एक जुमला जो इस खुतबे का पहला जुमला जनाब अमीर फरमाते हैं अबू ज़र इन्नका ग़ज़िबता लिल्लाह फ़र्जुमन ग़ज़िबता लिल्लाह, ये तेरे धक्के खाना ये तकलीफें उठाना ये सारा कुछ किस लिए है। इन्नका ग़ज़िबता लिल्लाह, ये साहब से तेरा नाराज़ होना फ़कत और फ़कत अल्लाह के लिए है। अगर मैं यही बात समेट लूँ कि जनाब अमीर का नहजुल बलागा का पैगाम क्या है, अजीज़ान पैगाम ये है दुनिया के छोटे छोटे मसलों में चार रोटियों के लिए ज़मीन की एक लकीर के लिए सलाम किस अंदाज़ में किसने मुझ पर किया, इन चीज़ों के लिए बिलखसूस अपनी बरादरी से अपने रिश्तेदारों से बहन भाइयों से नाराज़ न हुआ कीजिए, बल्कि कोशिश करो हम अबू ज़र बन के इमाम के इस फरमान को मद नज़र रखें। इन्नका ग़ज़िबता लिल्लाह फ़र्जुमन ग़ज़िबता लहु, तू गज़बनाक हो तो फ़कत और फ़कत अल्लाह के लिए। और दूसरा हवाला वक्त नहीं रहा, ख़त नंबर 38 है जनाब अमीर ने मालिक अश्तर की तारीफ की। अब वहाँ देखिए मालिक अश्तर को कैसा पाया, क्या हम भी अपने ज़माने के इमाम के लिए ऐसे बन सकते हैं जैसे अपने ज़माने के इमाम के लिए मालिक अश्तर थे। अब वहाँ तर्जमे वक्त नहीं रहा, अरबी पढ़ूँ। खत नंबर 38 अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं मिस्र वालों मैं आपकी तरफ उसको गवर्नर बना के भेज रहा हूँ जो सैफुन मिन सुयूफिल्ला, साहिब ज़ुल्फ़कार कहता है मालिक वो है जो अल्लाह की तलवारों में से एक तलवार है। लेकिन कमाल क्या बयान किया, कमाल ये बयान किया अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं ये अपनी मर्जी से न कदम आगे बढ़ाता है न कदम पीछे हटाता है, अगर मालिक का कदम आगे बढ़ता है तो हुक्म इमाम से, अगर मालिक का कदम रुकता है तो हुक्म इमाम से। आइए बात यहाँ ख़त्म कर रहा हूँ, मैं अपने आप से पूछता हूँ मेरे अजीज़ आप अपने आप से पूछिए, बुजुर्गान आप हमारी रहनुमाई कीजिए, क्या जिंदगी में कदम उठाते हुए कभी मैंने ये देखा है कि अल्लाह कहता है अल्लाह भी देख रहा है उसका रसूल भी देख रहा है और इमाम भी देख रहा है, कदम उठे निगाहों में ये हो कि मेरा इमाम देख रहा है, हमारी जिंदगी संवर जाएगी।